अच्छा अच्छा। और जो ये दो नहीं, दिए बॉडी थे ये चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, रिपेयर में बन जाएगी। नहीं वो बता अगर तेरे मेरे पे अगर 20-25 दिन के लिए दे देगा ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं भाई, कुछ और जुगाड़ करना पड़ेगा। द्वारका सेक्टर 12। तो मैं तुझे फिर मई में सारी पेमेंट इकट्ठी कर दे दूँगा ना तुझे जो भी होगी। नहीं तो जो भी है तो कैश दे दी कोई बात नहीं। वो तो तेरा जैसा मन है जो एक बार क्यों सर? आना पड़ा यार 1-2 महीने तक हम। इनका तो ऐसा कोई सोल्यूशन नहीं है। आप लोगों को देने के पहले हम लोग भी सही लगता है, यहाँ ये सही है तब हम इसे बेचेंगे। एसएसडी जो भी करोगे तो करेंगे, अगर प्रॉब्लम आ रही तो पैसे रखते नहीं है, हम इसे वापस भेज देते हैं। ये भी देंगे रायता जाएगा ही। एक तो हिमाचल को कहाँ ले जा रहे थे, वो तो जा ही ना रहा। इससे बढ़िया है।